बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आल पाकिस्तान न्यूज़ में सबको खुशामदीद। उम्मीद है आप सब खैर वाफ़ियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ लॉन्ग रेंज फोरकास्ट की और आपको बताएंगे कि 30 जून से लेकर 9 जुलाई तक सिंध भर का मौसम कैसा रहेगा। तो 30 जून से एक बार फिर सिंध के बाद जनूबी वस्ती और चंद एक बालाई इलाकों में समंदरी हवाएं बहाल होंगी और 30 जून से लेकर 4 जुलाई के दरमियान ये हवाएं और समंदरी बादल होंगे, जिसकी वजह से सिंध के मुख्तलिफ इलाकों का मौसम एक बार फिर खुशगवार होगा और दर्ज हरारत मामूल के मुताबिक रहेंगे। जबकि 5 जुलाई से दोबारा इन हवाओं में कमी आने का इम्कान है और 5 जुलाई के आसपास यानी कि 5 जुलाई या 6 जुलाई से एक मरतबा फिर राजस्थान पर एक हवा का कम दबाव आएगा, जिसकी वजह से सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों के इम्कानात एक बार फिर बनेंगे और ये जो सिलसिला राजस्थान तक आ पहुँचेगा, इसके 70% इम्कानात हैं कि ये डायरेक्ट सिंध को हिट करे। अगर ये डायरेक्ट सिंध को हिट करता है तो मीरपुर खास डिवीज़न, हैदराबाद डिवीज़न और कराची डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें 100 मिलीमीटर या उससे भी ज़्यादा तजावुज़ कर सकती हैं। इसके अलावा वस्ती सिंध, जिसमें नवाबशाह डिवीज़न के भी जो मशरकी इलाके, इन इलाकों में 5 जुलाई के या 6 जुलाई से लेकर 8 या 9 जुलाई के दौरान बारिशें मुतवक्के हैं। सक्खर और लालकाना डिवीज़न के भी मुख्तलिफ अज़ला में 5 या 6 जुलाई से लेकर 8 या 9 जुलाई तक बारिशें होने का इम्कान है। फ़िलहाल ये एक लॉन्ग रेंज फोरकास्ट है और इसमें बदलाव भी मुमकिन है, लेकिन आल पाकिस्तान न्यूज़ आपको वक्तन फ़वक्तन इस सिस्टम की तफसीलात से आगाह करता रहेगा। शुक्रिया।